इनका कमर में दर्द रहता था और आज हमारे पास दूसरे दिन आई हैं। आज हम लोग इनका दर्द देखेंगे कैसा है। इनका पेल्विक डिस्फंक्शन है और L5S1 में डिस्क बल्ज है। तो हम लोग आज इनका देखेंगे कि कैसा दर्द है, कितना कम है पहले से। फ्री छोड़ोगे, हाँ ऐसे फ्री छोड़ो। बस, कमर में दर्द है आपको? हाँ, अब नहीं है। आज कितने बार आई हैं, कौन बार आई हैं आप मेरे पास? 8 दिन बाद आई हैं, दूसरी बार, है ना। दर्द अब कमर में जो हो रहा था आपका दर्द, वो कैसा है? बिल्कुल ठीक है। अब थोड़ा भी होता है कि नहीं होता है? अब नहीं होता बिल्कुल।